سیاهی هاست قدیر آیت سبحان ربی الالاست قدیر هدیه نور خدا به پیغمبر قدیر خاطر ای جاودانه و زیبا. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. صلی الله علیک یا ولی الاثر ادرکنا ولا تهلکنا. محترم ناظرین اکرام، سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. غدیر پیمان الہی کا ایک اور ایپیسوڈ لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آپ کا اس ایپیسوڈ میں خیر مقدم کرتے ہیں. محترم ناظرین اکرام، آپ نے گزشتہ ایپیسوڈ میں یہ دیکھا ہوگا کہ بغیر عقیدہ امامت کے نہ تو توحید کا عقیدہ مکمل ہے اور نہ ہی نبوت کا عقیدہ مکمل ہے، یہاں تک کہ لوگوں کے اعمال بھی اس کے بغیر رد کر دیے جائیں گے. اسی لیے ہم شیعہ اثناشری کا یہ مستحکم عقیدہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ان کے وصی ہیں، ان کی جانشین ہیں اور ان کے بلا فصل خلیفہ ہیں، جبکہ عام مسلمان کا عقیدہ اس کے برخلاف ہے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کو ان کا معین کردہ جانشین اقرار نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکمل دین قرآن کے طور پر امت مسلمہ کو دے دیا ہے، اب قرآن کے علاوہ کسی اور چیز کی ان کو ضرورت محسوس نہیں ہوتی. اور یہی وہ موضوع ہے جو تمام مسلمانوں میں اختلاف کا سبب بنا ہوا ہے، اور اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ یہ دیکھا جائے کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس دنیا سے جانے سے پہلے کیا اپنا جانشین معین کیا تھا یا نہیں. آئیے اسی کے متعلق ہمارا یہ آج کا ایپیسوڈ ہے، کیا جانشین رسول کا ہونا ضروری ہے. آئیے اس موضوع پر مزید گفتگو کے لیے میں ہمارے برادر عزیز جناب سید کاظم صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وہ قرآنی آیات اور روایات کے ذریعے سے اس موضوع پر مزید گفتگو فرمائے. عظیم بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عظیم بھائی، جیسا کہ یہ موضوع ہے کہ کیا جانشین رسول کا ہونا ضروری ہے، ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ناظرین کے لیے اس موضوع پر مزید وضاحت پیش کریں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گزار بھائی، یہ موضوع کہ جانشین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضرورت کیا ہے، اس پہ چند گفتگو ناظرین کے سامنے یوں پیش کرنا ہے کہ خدا نے اپنے عدل و احسان کے پیش نگاہ انسانیت، آدمیت، بشریت کی تخلیق سے پہلے ہدایت کے لیے معصوم رہبروں کو خلق کیا، تاکہ اس زمین پر سانس لینے والا ایک بشر بھی، ایک انسان بھی یہ نہ کہہ سکے کہ ایک لمحے کے لیے بھی ہم معصوم کی ہدایت سے محروم رہے. قیامت کے دن کوئی فرد بشر یہ کے پاس یہ موقع نہ رہے کہ وہ یہ عذر پیش کر سکے کہ بارالہا ہم اس لیے گمراہ ہو گئے کہ ہماری ہدایت کے لیے کوئی معصوم ہادی نہ تھا، ہماری رہنمائی کے لیے کوئی منصوص من اللہ نہ تھا. تو اگر ایسا ہوتا تو جتنے عرصے بعد بھی ہادی آتا، اتنے عرصے کی گمراہی کا سارا الزام دامن عدل الہی پر آ جاتا، اور اگر اس کے دامن، اس کے عدل پر الزام آتا تو اس کی ذات سبحان نہ رہتی، اور اگر ایک لمحے کے لیے بھی اس کی ذات سبحان نہ رہے تو اس کی وحدانیت متزلزل ہو جاتی. تو اس نے اس لیے
ये एहतमाम किया कि हम इस कायनात के पहले इंसान की खिलकत से पहले हम हादी बनाएंगे, हम हादी भेजेंगे, वो मासूम भी होगा, वो मंसूस मिन अल्लाह भी होगा, वो मस्जूद मलाइक भी होगा, उसका इकरार करने वाला फरिश्ता कहलाएगा, उसका इनकार करने वाला रजीम होगा, वो हादी जमीन पे पहले आएगा और हिदायत पाने वाले बाद में आएंगे, ताकि लम्हे भर के लिए भी, एक लम्हे के लिए भी ये जमीन हादियाने इलाही से खाली ना रहे। यानी जनाब आदम से लेके रसूल अल्लाह तक तो ये बात वाज़े है कि जैसे कि हमारे ब्रदर जी जनाब कादिम साहब फरमा रहे कि अल्लाह ने किसी इंसान को बगैर हादी के एक लम्हे के लिए भी नहीं छोड़ा। उसी हिदायत के सिलसिले के हवाले से उसने ये ऐलान किया इन्नी जाएलुन फिल अर्ज़े खलीफा, कि हम इस रूए जमीन पर खलीफा मुहैयन करेंगे। लफ्जों पे गौर करें कि खुदा बंदे मुताल इरशाद फरमा रहा है कि हम मुहैयन करेंगे, अल्लाह मुहैयन करेगा, अल्लाह मुहैयन करेगा। तो पहला हादी खुदा बंदे मुताल खुद मुहैयन कर रहा है और उसका ऐलान कुरान में कर रहा है, ठीक है। और ना सिर्फ अल्लाह ने पहले हादी को मुहैयन किया, बल्कि अगर ये पूरा सिलसिले नबूवत को अगर आप देखेंगे, तमाम अंबिया को जो जिसने मुअय्यन किया है वो खुदावंद मुताल ने किया है। एक हादी भी अगर तारीख इस्लाम का जायजा उठा के अगर कोई इंसान ले तो एक हादी भी ऐसा ना मिलेगा इंसान, किसी इंसान को, कि जिसका इंतखाब उस जमाने के लोगों ने उसका किया हो। आइए इसी हवाले से चंद आयतें आपके सामने पेश करता हुआ चलूं और इसकी दलील कुरान से देता हुआ चलूं कि खुदावंद मुताल कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ۔ اسی طریقے سے اگر دوسری آیتوں پہ بھی اگر غور کریں تو ان آیتوں سے بھی یہ صاف نظر آئے گا کہ اللہ نے ہادیوں کا انتخاب کیا ہے نہ کہ انسانوں نے۔ يَا دَاوُودُ إِنَّا جَعَلْنَاكَ خَلِيفَةً فِي الْأَرْضِ، ये जनाबे दाऊद अलैहिस्सलाम के हवाले से कि हमने तुम्हें खलीफा इस अर्ज पे हमने तुम्हें खलीफा मुअय्यन किया है। फिर इसी तरीके से जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से भी खुदावंद मुताल कुरान के अंदर ये कहता हुआ नजर आता है कि इन्नी जाएलुका लिन्नास इमामा। तो तमाम तर आयतें इस बात की तरफ दलालत कर रही हैं कि हादी रहनुमा मंसूस मिन अल्लाह होगा। तो हम उम्मत मुस्लिमों से सिर्फ एक सवाल करना चाहते हैं कि वो खुदा जो अपने वकार अदल के खिलाफ इस बात को समझता है कि इस जमीन का पहला इंसान भी मासूम हादी के बगैर ना भेजा जाए, तो क्यों कर खातिमुन नबीइन अहमद मुश्तबा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत के बाद कयामत तक के लिए करोड़ों इंसानों को बिना हादी के रखेगा। यह पहली चीज, जबकि हमने देखा कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक इंसान को भी इस दुनिया में पहले नहीं भेजा जब तक के हादी को ना भेज दे। तो ये पहली चीज। दूसरी चीज कि खुदा क्यों कर इंसान को ये अख्तियार देगा कि वो हादी को चुने, ठीक है। तो ये दोनों चीज पे अगर गौर करेंगे तो ये अल्लाह की सुन्नत में पाई नहीं जा रही है। ना अल्लाह ने इसके पहले कभी किसी हादी को, इंसानों को ये अलाउ किया हो या अख्तियार दिया हो कि आप अपने हादी को चुन सकते हैं, या अल्लाह ने कभी किसी इंसान को एक लम्हे के लिए भी हादी के बगैर इस दुनिया में नहीं रखा। ये दोनों चीज को अगर देखेंगे तो ये सुन्नत इलाहिया के अंदर मौजूद नहीं मिलती हुई पाई जाएंगी। और इसकी दलील हम कुरान से देना चाहेंगे कि कुरान की आयत खुद इसका ऐलान कर रही है कि वलन तजिदा ले सुन्नत अल्लाह तब्दीला, कि खुदा की सुन्नतों में कभी कोई तब्दीली नहीं पाई जाती। तो इस बात से वाजे होता है कि अल्लाह की जो सुन्नत है, अल्लाह की जो सुन्नत है, जो अव्वल दिन से अल्लाह ने सुन्नत को कायम किया था कि हादी पहले भेजेगा उसके बाद इंसानों को भेजेगा, हादी को खुद मुंतखब करेगा और एक लम्हे के लिए भी इंसानों को बिना हादी के नहीं रखेगा, ये तमाम तर दलीलें हैं जिससे ये नतीजा निकाला जा सकता है कि जो सुन्नत इलाहिया जनाबे आदम से चली आ रही थी वो क्यों कर तब्दील होगी। जी गाजी भाई, ये तो पुरानी दलाइल जो आपने पेश की है, यानी इन आयतों से साफ वाज़े है कि हादी को चुनना या
इमाम को चुनना या खलीफा को चुनना, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के अख्तियार में है। जी अल्लाह के अलावा अल्लाह ने अख्तियार और किसी को भी नहीं जी, दिया। जी जी, और ये अल्लाह की सुन्नत है। जी ये अव्वल दिन से अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ही इंतखाब करता है, इंसानों का इसमें कोई दखल अंदाजी इसमें अल्लाह ने रखी नहीं है। दूसरी दलील भी आपके सामने पेश करना चाहते हैं, जो कि जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से है, कि जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम ने भी जनाबे हारून को का इंतखाब खुद से नहीं किया, उन्होंने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में दुआ की, और वो दुआ कुरान में नकल है। सूरह ताहा की इन आयतों में ये दुआ मौजूद है। वो दुआ क्या है, बहुत ही फेमस दुआ है कि रब्बि शराह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उखदतम मिन लिसानी यफकहू कौली वजअल ली वजीरन मिन अहली हारूना अखी। यहां पे जनाब मूसा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि रब्बि शराह ली सदरी की बारहा, मेरे सीने को कुशादा कर, व यस्सिर ली अमरी कि मेरे काम को आसान कर, वहलुल उखदतम मिन लिसानी कि मेरी जबान की गिरोह को खोल दे, यफकहू कौली ताकि वो मेरी बातों को समझ सके। और इसके बाद जो अब जुमला आ रहा है कुरान में, वो सबसे इंपॉर्टेंट जुमला है। यहां पे जनाब मूसा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, दुआ कर रहे हैं खुदा की बारगाह में कि वजअली वजीरन मिन अहली के बारे ला मेरे लिए वजीर का इंतखाब कर जो कि मेरे अहल में से। और फिर जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम रिक्वेस्ट भी करते हैं खुदा की बारगाह में अपने भाई के हवाले से, हारूना अखी कि मेरे भाई हारून को मेरे लिए मेरा वजीर मुंतखब फरमा। और फिर उसके बाद जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम खुदा की बारगाह में दुआ गो हैं, उशदुद बेही अजरी के उसके जरिए मुझे तकवियत बख्श कि मेरे भाई हारून के जरिए मुझे तकवियत बख्श। और फिर फरमाते हैं वह अशरिक हो फी अमरी ताकि वो मेरे नबूवत के काम में, तबलीग के काम में शरीक हो सके। अब यहां पे गुलजार भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपके सामने पेश करना है अहले तसन्नुन की किताब के हवाले से। फखरुद्दीन राजी जो कि बहुत ही मोतबर और बहुत ही बड़ा नाम है अहले तसन्नुन के यहाँ पे, वो अपनी तफसीर की किताब तफसीर कबीर में इस दुआ के हवाले से नकल फरमाते हैं। हालांकि वो तफसीर जो आयत है वो आए विलाया के हवाले से उन्होंने ये दुआ को उस तफसीर के अंदर पेश किया है कि जब, और वो भी जनाब अबूजर अलैहिस्सलाम से उस रवायत को पेश करते हैं कि जनाब अबूजर अलैहिस्सलाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज को पढ़ रहे थे कि तब एक सायल मस्जिद में आता है, और मस्जिद में आने के बाद वो सवाल करता है, और उसे उस तमाम जो मस्जिद के अंदर मौजूद लोग रहते हैं उसे कुछ देते नहीं है। फिर वो सायल खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करता है कि बारेला तू गवाह रहना कि मैं तेरे नबी की मस्जिद से खाली हाथ वापस जा रहा हूँ। जैसे ही वो ये दुआ करता है उसी वक्त अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम अपनी उंगली का इशारा करते हैं और वो सायल आता है और इमाम अली अलैहिस्सलाम की उंगली से वो अंगूठी को निकाल कर लेकर जाता है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब जनाब अबू ज़र फरमाते हैं कि जैसे ही ये वाकया होता है उस वक्त फौरन रसूल अल्लाह खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करते हैं। और कौन सी दुआ करते हैं, यही दुआ जो जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम ने जनाबे हारून अलैहिस्सलाम के लिए की थी कि रब्बि शराह ली सदरी। ये तम पूरी पूरी यही सेम आयत रसूल अल्लाह बयान फरमाते हैं और फिर उसके बाद खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करते हैं कि बारेला जिस तरीके से तूने जनाबे हारून को जनाबे मूसा की मदद के लिए उनका वजीर मुअय्यन किया था, उसी तरीके से तू अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मेरे मदद के लिए, मेरी नुसरत के लिए मेरा वजीर इंतखाब फरमा। और ये जुमले फखरुद्दीन राजी लिखते हैं उस रवायत के अंदर कि रसूल अल्लाह ने ये जुमले इरशाद फरमाए, वजअली वजीरन मिन अहली अलीयन, वहां पे हारून था, यहां पे फखरुद्दीन राजी लिखते हैं कि यहां पे रसूल अल्लाह ने अलीयन कह के अमीरुल मोमिनीन का नाम लेकर दुआ की बारगाह खुदावंद मुताल में। और फिर उसके बाद उस रवायत के अंदर ये लिखते हैं वो कि वो रसूल अल्लाह की दुआ तमाम भी ना हुई थी कि फौरन जनाबे जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस आयत को लेकर जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाते हैं कि इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमुनस्सलाता व युतूनस्ज़कता व हुम राकिऊन। तो अब इससे क्या नतीजा निकलता है कि जिस तरीके से जनाबे
जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, और अल्लाह ने जनाबे हारून को उनका वजीर, उनकी हेल्प करने के लिए उनका वजीर मुअय्यन किया, तो उसी तरीके से अमीरुल मोमिनीन को भी अल्लाह तबारक व ताला ने रसूल अल्लाह की हेल्प के लिए, उनकी नुसरत के लिए उनका जानशीन और उनका वजीर मुअय्यन किया। अच्छा, अब एक सवाल ये है कि जब जनाबे मूसा ने दुआ की तो अल्लाह ने उनकी दुआ को रद्द नहीं किया, तो जब फखरे मूसा दुआ करेगा तो क्यों कर अल्लाह उनकी दुआ को रद्द बेशक करेगा? बेशक तो इस बात से एकदम वाजे नतीजा निकलता है कि रसूल अल्लाह के बाद अगर कोई होगा, उनका जानशीन होगा, तो वो अमीर कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिम सलाम होंगे। काजी भाई, एकदम बात एकदम वाजह है कि इसमें एक बात तो ये साबित हो गई कि अगर नबी को भी अपना वजीर या अपना जानशीन चुनना है तो वो भी अल्लाह के सामने दुआ करता है। जी वो दस्ते दुआ उठा देता है अल्लाह के सामने कि मेरा वजीर मेरा जानशीन इसको जी बना, वो खुद मुंतखब नहीं जी करता। तो ये जी उम्मत मुस्लिमा को किसने हक दे दिया? जी और दूसरी बात काजिम भाई ये भी कि रसूल ने जब दुआ कर दी है तो रसूल की दुआ तो कबूल होगी, जी यानी अमीरुल मोमिनीन तो वजीर बन गए, जी तो अब किस बात का लोगों ने इंतखाब किया किसी और को? जी तो वही तो इख्तलाफ है कि हम उनकी किताबों से ये दलीलें पेश कर रहे हैं कि जी उनकी किताबों में लिखा है, ऐसा नहीं कि ये हमारी किताबों से हम दलीलें पेश कर रहे हैं। फखरुद्दीन राजी बहुत ही बड़ा नाम है अहले तसन्नुन के दरमियान, जी और उन्होंने इस बात को अपनी किताब में नकल किया है। आइए अहले तसन्नुन की दूसरी किताबों की तरफ भी गौर करें कि सही बुखारी की हदीस नंबर 7198 में ये वाजह तौर पे लिखा हुआ है कि अल्लाह ने किसी नबी को मबूस नहीं किया जिसका कोई खलीफा ना हो। ये जुमले वहां पे मौजूद है कि मा बअसल्लाहु मिन नबीयिन वला इस्तखलफा मिन खलीफत, कि किसी नबी को मबूस नहीं किया जिसका कोई खलीफा ना हो। मतलब अगर कोई नबी है तो उसका खलीफा, उसका जानशीन होना जरूरी है। तो ये सही बुखारी में मौजूद है। तब रसूल के खलीफा का कैसे इनकार करते? तो ये एक हदीस से वाजे हो जाएगा कि रसूल अल्लाह का जानशीन भी होना जरूरी है। बेशक इसी के अगर आप और दूसरी रिवायतें जो अहले तसन्नुन की यहाँ पाई जाती है, तो मुसनद अहमद इब्ने हम्बल की किताब है, ठीक है, उसमें ये दावत जुलशीरा का जिक्र करते हैं, और ये हदीस नंबर 883 के अंदर ये जिक्र उन्होंने किया हुआ है। दावत जुल अशीरा का जिक्र करते हैं, और दावत जुल अशीरा के जिक्र में एकदम वाजे तौर पे वहां पे अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत और इमामत और वसायत और उनके वजीर होने का ऐलान रसूल अल्लाह ने दावत जुल अशीर में किया था। ये भी उनकी किताब में मौजूद है। गुलजार भाई, तीसरी दलील हमारी ये है, और ये अजीब सानहा है, कि वो लोग जिन लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत को गश्त किया, वो हजरात अपनी जिंदगी में अपने आप को खलीफे रसूल कहलाते हुए नजर आए। हालांकि उनका ये नजरिया था कि रसूल अपने बाद जानशीन नहीं छोड़ कर गए। ये पहली चीज कि जब रसूल खुदा ने जानशीन नहीं छोड़ा तो वो कैसे अपने आप को खुद को खलीफे रसूल कहला रहे हैं, ये पहली चीज। और दूसरी चीज ये कि अपने जिंदगी के आखिरी मरहले में उन्होंने अपना जानशीन मुंतखब किया, तब जब रसूल खुदा ने खुद मुंतखब नहीं किया था, तो इन लोगों को किसने ये राइट्स दिया या किसने ये इजाजत दी कि अपनी जिंदगी के आखिरी मरहले पे ये अपने जानशीन का इंतखाब करें। यानी काजिम भाई, ये लोगों ने ये बताने की कोशिश की कि रसूल अल्लाह को उम्मत की परवाह नहीं थी, इन लोगों को उम्मत की परवाह थी कि इन्होंने अपनी जिंदगी में यानी दुनिया से जाने से पहले अपने जानशीन को मुय्यन कर दिया। जी यानी ये बात तो वाजह वही है कि बातिल की ये निशानी है कि वो खुद अपने ही खिलाफ काम करता है। जी बिल्कुल। अब यहाँ पे एक आखिरी दलील नाज़रीन के सामने पेश करके अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम की तरफ लेके चलें कि अंबिया के अहम कामों में सबसे ज़्यादा अगर कोई अहम काम है तो वो हिदायत का है, और इसकी ज़रूरत हर दौर में रही, चाहे वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले का ज़माना हो या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद का ज़माना हो। मतलब हिदायत हर दौर में इंसान की सबसे अहम जरूरतों में से एक जरूरत है।
इसके बिना इंसान अपनी जिंदगी को इस दुनिया में बसर नहीं कर सकता। तो अब यहां पे सवाल ये उठता है कि रसूल अल्लाह के पहले जितने भी हादियान इलाही आए उन पर किसी एक नाम पर भी, किसी जितने भी हादी आए उनमें से किसी एक नाम पर भी इख्तलाफ आपको नहीं दिखता हुआ नजर आएगा। आप देख ले, जनाब नूह के नाम पे इख्तलाफ है, नहीं है। जनाब मूसा के नाम पे इख्तलाफ है, नहीं है। जनाब ईसा के नाम पे इख्तलाफ है, नहीं है। जनाब इब्राहिम के नाम, जितने भी अंबिया आए किसी के नाम पर इख्तलाफ आपको नजर नहीं आएगा। इख्तलाफ आपको कहां नजर आ रहा है? वो हादी जो रसूल अल्लाह ने उम्मत मुस्लिमा के हवाले कर गए थे उनके नामों पर उम्मत मुस्लिमा के अंदर आपको इख्तलाफ नजर आएगा। अब यहां पर दो तरह के गिरोह, दो तरह के ग्रुप्स हमको हमारे सामने, हमारी निगाहों के सामने नजर आते हैं। पहला ग्रुप वो है जो ये कहता है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना जानशीन नहीं मुंतखब किया या जानशीन को, जानशीन का ऐलान नहीं किया। ये पहला ग्रुप है। और फिर उसके बाद खुद ही को खलीफतुर खलीफा रसूल कह रहे हैं और अपनी जिंदगी के आखिरी मरहले में अपना जानशीन को भी मुअय्यन कर रहे हैं। ये पहला ग्रुप है। दूसरा ग्रुप वो है जो इस बात की दलाल, जो इस बात का कायल है कि रसूल अल्लाह ने अपने जानशीनों का ऐलान किया, और सिर्फ एक जानशीन का ऐलान नहीं किया बल्कि कयामत तक के लिए, कयामत तक के लिए 12 जानशीनों का ऐलान किया। ये दूसरा ग्रुप है और ये हम अहले तशई का ग्रुप है। और नाजरीन, ये जो नजरिया है, जो हम अहले तशई का नजरिया है, ये इलाही नजरिया है जो कि हमने पहली गुफ्तगू में हमने आपके सामने रखा था कि सुन्नत इलाही क्या है। वलन तजिदा लिसुन्नत अल्लाह तब्दीला, कि अल्लाह कभी भी किसी बंदे को बिना हादी के नहीं रखता। तो रसूल अल्लाह के जिंदगी के बाद क्यों कर अल्लाह इंसानों को बिना हादी के रखेगा? तो ये हमारा नजरिया इलाही नजरिया से मिल रहा है। इसी इख्तलाफ को लेकर एक शामी हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में आता है और वो इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से इसी हवाले से एक मुनाजरा करना चाहता है। और इमाम सादिक अलैहिस्सलाम उस वक्त जनाब हिशाम इब्ने हकम को आवाज़ देते हैं और जनाब हिशाम इब्ने हकम वहाँ पे आते हैं। और जब हिशाम इब्ने हकम वहाँ पर आते हैं तो इमाम सादिक अलैहिस्सलाम शामी से कहते हैं कि शामी, तू जो कुछ तुझे पूछना है तू हिशाम इब्ने हकम से पूछ ले, हिशाम तुझे उसका जवाब देंगे। उसके बाद हिशाम उस शामी को, शामी से मुखातब होते हैं और कहते हैं कि किस हवाले से तुझे मुनाजरा करना है। वो शामी इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करता है और कहता है कि इनकी इमामत के हवाले से मुझे मुनाजरा करना है। जैसे ही हिशाम इब्ने हकम इस गुस्ताखी को सुनते हैं उनका चेहरा जर्द हो जाता है, गुस्से के आलम में आ जाते हैं और हिशाम उससे सवाल करते हैं कि शामी, ये बता कि अल्लाह तबारक व ताला अपनी मखलूक के हवाले से ज़्यादा, उसकी हिदायत के हवाले से ज़्यादा फ़िक्रमंद है कि इंसान खुद अपनी हिदायत के हवाले से ज़्यादा कंसर्न्ड है या ज़्यादा फ़िक्रमंद है? ये पहला सवाल जनाब हिशाम इब्ने हकम उस शामी से पूछते हैं। वो शामी कहता है कि बिल्कुल ज़ाहिर सी बात है कि अल्लाह ज़्यादा फ़िक्रमंद है अपनी मखलूक की हिदायत के हवाले से। अब यहाँ पर हिशाम इब्ने हकम दूसरा सवाल पूछते हैं कि अल्लाह ने उस हिदायत के हवाले से क्या इंतज़ाम किया है? वो शामी कहता है कि अल्लाह ने हिदायत के हवाले से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महूस किया। और फिर उसके बाद हिशाम इब्ने हकम फरमाते हैं, सवाल करते हैं कि रसूल अल्लाह के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने क्या इंतज़ाम रखा है उस हिदायत के हवाले से? शामी कहता है कि रसूल अल्लाह के बाद अल्लाह ने कुरान और सुन्नत को हिदायत के हवाले से, अपने मखलूक की हिदायत के हवाले से रखा है। अब यहाँ पे हिशाम इब्ने हकम उससे सवाल करते हैं कि क्या कुरान और सुन्नत इंसान की हिदायत के लिए काफ़ी है? वो कहता है बिल्कुल काफ़ी है। यहाँ पर हिशाम इब्ने हकम कहते हैं कि अगर काफ़ी है तो हमारे और आपके दरमियान ये इख्तलाफ कैसा? आप भी उसी कुरान को मानने वाले, मैं भी उसी कुरान को मानने वाला, आप भी सुन्नत को मानने वाले, मैं भी सुन्नत को मानने वाला, तो अगर कुरान और सुन्नत काफ़ी है तो ये इख्तलाफ कैसा? आप शाम से उतनी दूर से मदीने तशरीफ़ ला रहे हैं तो ये इख्तलाफ क्यों करें?
जब आप भी उसी कुरान को मान रहे हैं, आप भी सुन्नत को मान रहे हैं, तो ये इख्तलाफ क्यों करें? अब यहाँ पे वो बड़ी मायूसी के साथ इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ देखता है और इमाम अलैहिस्सलाम उससे कहते हैं कि बोलता क्यों नहीं है। अब यहाँ पे वो शामी कहता है कि अगर मैं ये कहूँ कि कुरान और सुन्नत काफ़ी है तो मेरी बात बातिल हो जाएगी, मैं झुटला दिया जाऊँगा, और अगर मैं ये कहूँ कि कुरान और सुन्नत काफ़ी नहीं है तो फिर ऐसी कुरान और सुन्नत का फ़ायदा क्या है? तो वो कहता है कि यही सवाल मैं हिशाम इब्ने हकम से पूछता हूँ। तो इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि पूछो आप हिशाम इब्ने हकम से। फिर वही सवाल जो जनाब हिशाम ने पूछा था कि क्या अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक की हिदायत के हवाले से ज़्यादा फ़िक्रमंद है कि मखलूक ख़ुद अपनी हिदायत के हवाले से ज़्यादा फ़िक्रमंद है? उस पर जनाब हिशाम इब्ने हकम कहते हैं कि बिल्कुल अल्लाह ज़्यादा फ़िक्रमंद है। फिर अब उसका सवाल है कि अल्लाह ने क्या इंतज़ाम किया है कि इस हिदायत के हवाले से क्या इंतज़ाम किया है, और अगर लोगों के दरमियान इख्तलाफ है किसी चीज़ को लेकर, किसी बात को लेकर, तो उस इख्तलाफ को किस तरीके से दूर किया जाए? अब यहाँ पे हिशाम इब्ने हकम कहते हैं कि अगर तू इब्तदाई दौर की बात कर रहा है तो अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब किया, और अगर आज के दौर की बात कर रहा है तो वो इख्तलाफ दूर करने वाले इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, उनकी तरफ इशारा करके हिशाम इब्ने हकम कहते हैं कि आज के दौर में अगर कोई इख्तलाफ को, उम्मत मुस्लिमा के इख्तलाफ को दूर कर सकता है तो वो शख्सियत आपकी शख्सियत है, यानी इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की शख्सियत है। अब यहाँ पर नतीजा ये निकलता है इस पूरे मुनाजरे से कि अल्लाह की जो हुज्जत होती है या जो जानशीन रसूल होता है उसका सबसे अहम काम हिदायत का है, और लोगों के बीच में जो इख्तलाफ है उस इख्तलाफ को दूर करे। कुरान तो वही है, कुरान के पैगाम तो वही है, कुरान की आयतें तो वही है, सही जानशीन का काम है कि उसी कुरान के जरिए लोगों के बीच में जो इख्तलाफ है उसको दूर करे, और लोगों के बीच में अगर अलग अलग नज़रिए कायम हो रहे हैं उन नज़रिए को सही नज़रिए की तरफ पलटाए जो कि इलाही नज़रिया है। अब यहाँ पे आखिरी बात ये कि अगर उम्मत मुस्लिमा ने सही जानशीन को पहचान लिया होता गदीर के मैदान में और वो अहद पैमान जो रसूल खुदा ने लिया था, तो आज ये उम्मत मुस्लिमा में या आज ये उम्मत मुस्लिमा के दरमियान इतने इख्तलाफ नज़र नहीं आते। अपनी बात का अख्तिताम इन चार मिसरों के ज़रिए करना चाहता हूँ कि किया था अहद विलायत अली से तुमने कभी जिसे तुम्हारे कबीर व सगीर भूल गए, ये 30 पारों का कुरान तो हिफ्ज कर डाला, ये 30 पारों का कुरान तो हिफ्ज कर डाला, ये 4 हर्फों का लफ्ज़े गदीर भूल गए, ये 4 हर्फों का लफ्ज़े गदीर भूल गए। काजी भाई, हम नहायत शुक्रगुजार हैं आपके कि आपने बहुत ही मुदल्लल तरीके से इस मौजू की वजाहत पेश की। नाज़रीन इकराम, उम्मीद है आपको भी हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा, और जितनी गुफ्तगु इसमें आपके सामने पेश की गई यकीनन आपने ज़रूर इससे इस्तेफादा किया होगा। इसी के साथ चलते चलते आपको ये बात भी बताता चलूं कि इस एपिसोड के अख्ताम के फौरन बाद हमारी डिस्क्रिप्शन में क्विज़ की लिंक एक्टिव हो जाएगी। आपसे गुजारिश है कि जल्द से जल्द उस लिंक पर जाकर सवालों के सही सही जवाब दें ताकि आपका नाम भी फास्टेस्ट 100 आने वाले लोगों में शामिल हो जाए। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, इल्तिमास दुआ या अली मदद।